5 सुपर लाइट बर्ड। ऑस्ट्रेलिया में पाया जाने वाला यह पक्षी दुनिया के सबसे निराले और खूबसूरत पक्षियों में से एक है। इस पक्षी के प्रसिद्ध होने का कारण इसकी दिलचस्प खासियत है, जिनमें से एक इसकी नकल और गाने की कला है। लेकिन नकल करना और गाना तो तोते का काम है, कहीं ये तोते की कोई प्रजाति तो नहीं? तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये एक ऐसा पक्षी है जो कि कबूतर की तरह दिखता है और इसे अक्सर गाते हुए ही देखा जाता है। लेकिन इसकी इसी कला के कारण ये पक्षी विलुप्त हो रहे हैं और इनका नाम रेड लिस्ट में आ चुका है, क्योंकि जब ये मधुर आवाज में गाते हैं तो शिकारी इन तक आसानी से पहुंच जाते हैं और जमीन पर रहने के कारण ये बहुत जल्दी मारे जाते हैं।